हेलो दोस्तों, आज मैं दिखाता हूँ जियो के मोबाइल में जैक कैसे लगाते हैं। ये देखो दोस्तों, हमारा जैक लग के तैयार हो गया है। मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। ये देखो दोस्तों, इसकी डिस्प्ले ख़राब है, इस वजह से इसमें चार्जिंग नहीं दिखाई दे रही है। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो, इसमें रोशनी आ रही है डिस्प्ले में। ये देखो, मैं आपको अंधेरे में दिखाता हूँ। ये चार्जिंग की पहचान है। ओके दोस्तों, 5 मिनट के अंदर अंदर आप बहुत ही इजी तरीके से जैक लगा सकते हो, बिल्कुल कंपनी जैसा। और दिखाता हूँ मैं आपको दोहरे से। ये देखो, बहुत ही ओरिजिनल जैक है ये। ठीक है दोस्तों।